अच्छा जी, ये देखें, ये है रावी की इस वक्त पोजीशन। और इस वक्त रावी जो है ना वो फुल काफ़ी तेज़ बह रहा है। अगर मैं आपको नीचे से आप देखें तो ये पानी बहुत तेज़ है। और ये जो ब्रिज है ना, यहाँ से ब्रिज जाहिर सी बात है ऊपर ही होगा। यहाँ से सारा ब्रिज जो है ना वो ऊपर है। लेकिन वो जो आप एरिया देख रहे हैं ना, वहाँ पे 4 फुट तक पानी जो है ना वो तकरीबन रह गया है। 3-4 फुट तक पानी है। और उससे आगे अगर चले जाएँ तो मेरा ख्याल है कि वो 1 फुट पानी होगा। और इस वक्त रावी फुल भरी हुई है। आप देख रहे हैं फ्लो इसका बहुत तेज़ है। मतलब देखने में काफ़ी खौफनाक इसका मंज़र है। और आज तक मैंने रावी में अपनी ज़िंदगी में इतना पानी नहीं देखा कभी। ये इस वक्त सूरत हाल है। और पानी को अगर मैं दिखाऊं आपको तो ये समझ लें कि 20 एक फिट होगा, जो कि पुल से ब्रिज से 20 फिट तक है।